doesn't depend upon how good understanding you are having in your relationship, but your success always depends upon how nicely you avoid understanding, misunderstanding. Understanding के आगे misunderstanding. How nicely you avoid misunderstanding in your relationship. हमेशा याद रखना, आपकी जीत आपके कहाँ पे है? अंडरस्टैंडिंग में नहीं है. आप मिसअंडरस्टैंडिंग को कितना इजिली अवॉइड कर देते हो, वहां आपका रिलेशनशिप मजबूत हो जाता है. सो ट्राई योर बेस्ट कि ये जो जुबान है ना 6 इंच की, ये आपके रिलेशनशिप को बनाता है और यही मिसअंडरस्टैंडिंग भी क्रिएट करता है. इफ यू वांट टू अवॉइड मिसअंडरस्टैंडिंग, कई बार सिचुएशन ऐसा होता है ना कि हमको बोलना ही पड़ेगा, लगता है. इट इज बेटर टू कीप क्वाइट, कि उस जुबान को बाहर मत आने देना, वरना क्या हो जाएगा रिलेशनशिप में मिसअंडरस्टैंडिंग. टू अवॉइड दैट सिचुएशन यू हैव टू. लेकिन ये टंग बड़ी खतरनाक है, खाने के उसमें भी बड़ी खतरनाक. इतना स्वाद के पूछो मत. न्यूट्रिशनल फूड को तो हटा ही देगी. कई बार देखते हो ना, लिप्स क्रैक्ड, टंग क्रैक्ड, माउथ ड्राई, टंग ड्राई, लिप्स ड्राई, और आप क्या लगाते रहते हो? लिप बाम. सारा दिन घिसते रहते लिप बाम, ये कंपनी का, वो कंपनी का. लेकिन कभी ये नहीं सोचा कि यार ये आखिर जुबान इतनी सूखी क्यों हो रही है, मुंह इतना सूखा क्यों पड़ रहा है, होठ इतने सूखे क्यों हो गए हैं? जान ही नहीं है, बेजान होठ. और डॉक्टर के पास कितनी सारी क्रीम लगवा लेते हो जाके. सोचने की बात है कि व्हाई योर लिप्स, योर टंग एंड योर माउथ इज गेटिंग ड्राइड अप. जुबान के नीचे सलाइवरी ग्लैंड होता है. जुबान के नीचे एक ग्लैंड होती है सलाइवरी, जो सलाइवा, जो आपका थूक सेक्रीट करता है, जो आपके सलाइवा को सेक्रीट करता है. अगर इसकी सेक्रीशन कम हो जाती है या बंद हो जाती है तो देन यू विल गेट ड्राई लिप्स, ड्राई टंग एंड ड्राई माउथ. और हम क्या करते हैं? ड्राई माउथ है तो पानी खूब पीने लगेंगे, थ्रोट भी सूख रहा है, मुंह भी, और कई बार लगता है शायद शुगर होगी. एंड वी स्टार्ट गेटिंग टेस्टेड, कि जाके शुगर टेस्ट करा दे कि कहीं मुझे शुगर ना हो, इसलिए मेरा गला सूख रहा, शायद इसलिए मेरी स्किन पूरी ड्राई हो रही है, शायद माउथ इसलिए ड्राई हो रहा है. बट रीजन इज नॉट दैट, इट इज योर सलाइवरी ग्लैंड. सबसे बिगेस्ट रीजन, जिंक की यदि कमी हो गई तो आपका सेक्रीशन खत्म हो जाता है. तो द बेस्ट फ्रूट फॉर जिंक, फॉर योर सलाइवरी ग्लैंड टू सेक्रीट मोर ऑफ सलाइवरी, सलाइवा. कौन सा फ्रूट? गोल्डन कीवी, द बेस्ट फ्रूट. गोल्डन कीवी, जिसमें सबसे हाईएस्ट मैग्नीशियम विथ जिंक होता है. तो आपको अलग से जिंक की गोली की जरूरत नहीं है. कई बार होता है ना, आपको मल्टीविटामिन मिनरल्स लिखकर दे दिया जाता है जिसमें जिंक सबसे ज्यादा होता है. नॉट नीडेड, नो नीड ऑफ एनी टैबलेट. यू कैन गो डायरेक्टली विथ गोल्डन कीवी. सब्जियों में देखो तो गार्लिक, कई बार देख लेना आप, लहसुन खाने के बाद आपके मुंह में कितना सलाइवा आएगा, पूरा मुंह एकदम गरम गरम और एकदम देखना सलाइवा से भरा हुआ मिलेगा आपको. कई बार आप भेलपुरी खाते हो, देखना मुंह में कितनी देर तक पानी रहता है ना. हम लोग हम देखते हैं ना उस चीज को, है ना, मजा आ जाती है भेलपुरी खाने की. फिर दूसरे दिन देखे ना, सुबह उठने के बाद क्या हाल होता है. एग्जॉस्ट फैन के बगैर नहीं जा पाओगे अंदर. इतना मुश्किल हो जाता है बैठना. सो द बेस्ट इजी फ्रूट इज कीवी टू एक्टिवेट योर टंग, योर ड्राई माउथ एंड योर लिप्स.
थ्रोट में भी बहुत ड्राइनेस आ रही है, बहुत अच्छा है, गार्लिक में बहुत जिंक होता है। तो दिस इज द इजीएस्ट वे। सेकेंड, नेचुरली हाउ टू क्रिएट सलाइवा इन योर सलाइवरी ग्लैंड। जुबान है, बाहर निकालो, अंदर लो, फिर बाहर निकालो। देखो अब पानी महसूस करो, सलाइवा आ गया ना, मुंह गीला होना शुरू हो गया फिर से। वन मोर एक्सरसाइज, जुबान को चबाना है, चबाओ, महसूस करो कितना पानी आ गया जुबान में, भर गया ना मुंह पानी से, आ गया। जुबान को यदि आप क्लॉकवाइज घुमाते हो, टंग को, किसको किसको कॉन्स्टिपेशन रहता है, जिसको भी सीवियर कॉन्स्टिपेशन है, यदि आप जुबान को अपने दांतों पे घुमाते हो 5 मिनट, आपके सलाइवा में जो केमिकल क्रिएट होता है जिंक, स्टमक में जाएगा, इंटेस्टाइन में जाएगा और इमीडिएट आपको भागना पड़ेगा 5 मिनट में। सो इजी कि कॉन्स्टिपेशन भी क्लियर, ड्राई माउथ भी क्लियर, ड्राई टंग भी खत्म एंड लिप्स भी एकदम लिप बाम जैसी। सो मेक श्योर कि जब आपका मंडे का फ्रूट चाट डे जब हो आपका, व्हेन यू द बेस्ट हेल्दी ब्रेकफास्ट जो आपको बताया गया था कि क्या होना चाहिए, तो मंडे का ब्रेकफास्ट आपका फ्रूट चाट। सारे फ्रूट में जिंक होता है, लेकिन कीवी, गोल्डन कीवी में ज्यादा मिलेगा। तो 1 गोल्डन कीवी मेक श्योर, ताकि आपको ड्राइनेस ऑफ लिप, ड्राइनेस ऑफ टंग एंड ड्राइनेस ऑफ माउथ ना हो एंड नो ड्राइनेस ऑफ थ्रोट। अंदर चला गया ना पूरा सलाइवा, फीलिंग वेरी वेट, इजी। टंग की एक्सरसाइज दी बेस्ट एक्सरसाइज टू कवर द सलाइवरी ग्लैंड के एक्सरसाइज के साथ सलाइवा को इजीली सेक्रीट करना। दूसरा, कई बार होता है, कई बड़ी उम्र के लोग होते हैं जो नहीं कर पाते हैं, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम। इंडेक्स फिंगर की तरफ में, टूवर्ड्स फेसिंग टू इंडेक्स फिंगर, योर फर्स्ट जॉइंट ऑफ योर थंब, फर्स्ट जॉइंट ऑफ योर थंब, एज देखो, उसके नीचे हल्का सा, फर्स्ट जॉइंट ऑफ योर थंब फेसिंग टूवर्ड्स इंडेक्स फिंगर, ठीक है ना, फेसिंग टूवर्ड्स इंडेक्स फिंगर। ये ब्लू पॉइंट दिख रहा है, इसको क्या करना है, प्रेस करना है और मेडिटेट करना है। बैठे बैठे इतना हम जरूर कर सकते हैं, जो लोग बिस्तर पे से नीचे नहीं उतर सकते हैं, इजी। बोथ द हैंड्स, बाइलैटरल मिलेगा, दोनों तरफ पॉइंट मिलता है इसका, जहां से आपका सलाइवरी ग्लैंड का सेक्रीशन जो हो रहा है, दिस इज द पॉइंट फ्रॉम वेयर द सलाइवरी ग्लैंड सेक्रेट्स सलाइवा।